عورتوں سے یہ حدیث آپ سن رہے ہیں اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آج اس کا ترجمہ ہو جائے. یہ حدیث منقول ہے اور اس کے راوی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث مبارک سنی ہے ان کا نام ہے عبداللہ ابن السلام. عبداللہ ابن السلام. اور ایک بات اور یاد رکھی کہ تمام ناموں میں اللہ تعالیٰ کو جو سب سے پیارے نام ہے وہ ہے عبداللہ اور عبدالرحمن. اس لیے کہ اس نے آدمی اللہ کی طرف اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے کہ میں اللہ کا سرمد اور بندہ ہوں. ان احب الاسماء الى الله عبد الله وعبد الرحمن. تو سیدنا حضرت عبد الله علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کی روایت کرتے ہیں اور کسی زمانے میں یہودی تھے. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ پہلے یہودی تھے, دوسرے مذہب میں تھے, اور اتنا ہی نہیں کہ وہ یہودی تھے بلکہ یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے. ان کے زمانے میں عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ سارے یہودیوں میں سب سے زیادہ نالجبل سمجھے جاتے. یہودیوں کے یہاں ان کا بڑا رسپیکٹ تھا, بڑا ادب اور احترام تھا. اور جو آدمی پہلے کسی اور مذہب میں مانتا ہو اس کو اس طریقے کو چھوڑ کر دین حق اسلام کی طرف آنا مشکل ہوتا ہے. اور ہمارا اللہ تعالیٰ اتنا مہربان, اتنا رحم والا, اتنا شفقت والا, اس کی رحمتوں پر قربان, اس کی مہربانیوں پر قربان, اس کی شفقتوں پر قربان کہ جب محنت زیادہ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اجر بھی بڑھا دیتے ہیں, اجر بھی بڑھا دیتے ہیں. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاثۃ یؤتون اجرہم مرتین. تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ وہ جو بھی عمل کریں گے اللہ تعالی ہر عمل پر ان کو ڈبل ثواب عطا فرمائے گا. تری کیٹیگریز, جو بھی عمل کرے. دوسرا آدمی جو عمل وہی عمل کر رہا ہے اس کو پورا پورا اس کا ڈبل ثواب. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اس کی مجال ہے کہ اللہ سے پوچھے کیسا کیوں, اس کی سرکار میں کسی کی چلتی نہیں ہے. وہ اپنی مہربانی سے کسی کو زیادہ دینا چاہے تو کون اس کو روک سکتا ہے. اور میرے بھائیوں, میری گھر پر ماں بہنیں جو سن رہی ہیں, اس کا اتنا بڑا فضل ہو گیا کہ اس نے ہمیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا فرمایا. بہت کریم ہے اس دنیا کے ہم لوگ, کریم ہیں, بہت ہی بہت ہی زیادہ اسپیشل ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک. آپ کو معلوم ہے پہلے جتنے نیشنز ہوئے دنیا میں اللہ نے ان کی عمریں بڑی عطا فرمائی, ان کی عمریں لمبی عطا فرمائی, کوئی 200 سال, کوئی 500 سال, 1000 سال, اس سے بھی زیادہ لوگ زندگی گزارا کرتے تھے. اور میری اور آپ کی عمر اللہ نے چھوٹی رکھی ہے. اسی لیے حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعمار امتی ما بین 60 الى 70. میری امت کی عمر بٹوین 60 اینڈ 70. 60 اینڈ 70. اس سے آپ اندازہ کرو میرے بھائیو, جو 50 سے اوپر رہ گئے ہیں, گزر چکے ہیں, 60 کو اپروچ کر رہے ہیں, بھی پڑھنے والی ہے ابھی. ہاں, تیار رہنا چاہیے آدمی کو اس کے.
أعمار أمتي ما بين الستين إلى السبعين. अब तो रिटायरमेंट को भी बहुत ही कम लोग पहुंचते हैं बेचारे, जिनको पेंशन का ना नसीब हो। गवर्नमेंट ने भी रिटायरमेंट एज बढ़ा दी है 67। कितने लोग होंगे जो वहां तक पहुंचेंगे? इसलिए मेरे भाइयों, हर लम्हा हर घड़ी जो हमारी जिंदगी का गुजर रहा है उसके कदर की। आमार उम्मती मामेन सितीन एग सराइन। और पहली उम्र की, पहली कौमों की और पहली उम्मतों की उम्रें अल्लाह ने बड़ी लंबी रखी थी, बल्कि अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी का इजहार इस तरह फरमाया। हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरी उम्मत और पिछली उम्मतों की मिसाल को समझने के लिए ये समझो कि एक आदमी ने लेबरर्स और काम करने वाले अपने यहाँ रख के काम करने के लिए उसने पहले किसी को हायर किया और उसको कहा कि फजर के बाद से लेकर जोहर तक तुम्हें काम करना है, फजर से जोहर तक, फजर से एक लंबा टाइम, आधा दिन तकरीबन। और जब उन्होंने काम पूरा कर लिया तो उनका जो भी, उनकी जो भी मजदूरी थी वो पूरे पूरी दे दी गई। अभी दिन बाकी है तो दूसरे ग्रुप को हायर किया जोहर से लेकर के आसर तक। हम लोग असर से देर से पढ़ते हैं ना, लंबा वक्त हो जाता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि असर का वक्त देर से शुरू होता है। तो दूसरे ग्रुप को उन्होंने, उसने हायर किया, हदीस पढ़ रहा हूं बुखारी शरीफ की समझाने के लिए। तो जोहर से लेकर असर तक बहुत लंबा वक्त हो भी, और उन्होंने जब काम पूरा किया तो उसका भी काम पूरा, उसकी भी मजदूरी पूरी पूरी दे दी। और अभी असर से और मगरिब के दरमियान में एक घंटा, घंटा डेढ़ घंटा, हाफ वन आवर, हाफ आवर बाकी है। उसने एक तीसरे ग्रुप को हायर किया और कहा कि इतने वक्त में तुम काम करो। काम पूरा हो गया और जब मजदूरी देने की बारी आई तो ग्रुप वन ग्रुप टू को जितना सैलरी और जितनी वेजिस मिली थी उससे डबल करके उनको दे दिया, डबल कर। हालांकि टाइम तो बहुत थोड़ा उन्होंने स्पेंड किया। तो ग्रुप वन एंड ग्रुप टू ने कंप्लेन की अल्लाह के सामने कि ये क्या बात हो गई, हमने ज्यादा काम किया, आपने हमें ये उजरत दी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बतलाओ मैंने तुम्हारी मजदूरी में से कुछ एक पैसा भी कम किया है? कहा कम तो नहीं किया, बिल्कुल पूरे पूरा आपने दे दिया। अच्छा वो बाकी लोगों को, तीसरे ग्रुप को जो डबल दे दिया वो क्या बात हो गई? कहा मेरी सरकार है, कौन पूछने वाला है, मुझे कौन पूछने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ग्रुप वन वो यहूदी हैं, दुनिया में आए हैं और उनके जिम्मे जो भी चीजें थी उनका उनको अजर दिया गया। ग्रुप टू ईसाई हैं और वो दुनिया में आए, उनकी भी मजदूरी पूरे पूरी दे दी गई। लेकिन जब नंबर आया अल्लाह के प्यारे हबीब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और आपकी प्यारी उम्मत का, थोड़ी उम्र अता फरमाई अल्लाह ताला ने और उसमें अजर व सवाब के खजाने खोल दिए, अजर व सवाब के खजाने खोल दिए। जुमा के दिन एक घड़ी और एक वक्त छोटा सा रखा कि मेरे प्यारो आ जाओ मेरे सामने, हाथ उठाओ, तुम जो भी मांगोगे मैं वो तुम्हें दे दूंगा। रमजान का मुबारक महीना दमहात और मुबारक अय्याम अता फरमा दिए। थोड़े थोड़े अमल के ऊपर अल्लाह ने बड़े बड़े अजर अता फरमाए। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे भाइयों शुक्र करो, अल्लाह ने हमें ईमान इस्लाम दिया है, हम जितनी उसकी कदर करें मेरे भाइयों उतने कम है। याद रखो दुनिया में अगर सुकून से जीना चाहते हो उसका एक ही तरीका है, और अल्लाह से अगर लेना चाहते हो अल्लाह से लेने का एक बहुत आसान रास्ता है, शुक्र के रास्ते से। जितना हम अल्लाह का शुक्र करेंगे अल्लाह ताला उतना अता फरमाएंगे, और जितनी नाशुक्री होगी अल्लाह ताला जिंदगी में से बरकात खत्म फरमा देंगे। आज हमारे पास लग्जरी और कंफर्ट के सारे सामान मौजूद हैं, बड़े बड़े मकान में लोग रह रहे। हमारे बाप दादों ने ये सोचा भी नहीं था कि हमारी औलाद इंग्लैंड में जाकर रेस्टोरेंट में ईट आउट में हाफ प्राइस में खाएगी।
यहाँ तो हमने, मैं तो कहता हूँ कि मस्जिदों में अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने किरदार अदा किया, यहाँ कोई आकर देखे, देखो कितने एहतियात से डिस्टेंस के साथ सब बैठते हैं, और वही कबाबिश के बाद लाइन में खड़े हो जाते हैं, वह खाना देखा ही नहीं। भाई इज्जत से खाओ अल्लाह के बंदो। हाँ, सेल्फ रिस्पेक्ट, डिग्निटी भी कोई चीज है। अल्लाह, तो बहरहाल अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रजी अल्लाह तआला यहूदी है, और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सलासतुन युतवन अजरहुम मरतैन। तीन किस्म के आदमी ऐसे हैं कि अल्लाह ताला उनके हर हर अमल पर डबल सवाब अता फरमाएगा, और अल्लाह डबल सवाब क्यों देगा उसको, पूछने वाला कोई नहीं है, उसकी सरकार में कोई पूछ नहीं सकता। उसमें आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक तो वो आदमी है कि जिसके पास बांदी है, उसके माता कोई औरत है और उसकी तरबियत करता है, उसको इल्म सिखाता है, तरबियत करता है, और फिर उसको आजाद करता है, आजाद करने के बाद उसके साथ निकाह करके उसके मर्तबे को इतना डबल कर देता है, तो अल्लाह ताला ऐसे मास्टर और मालिक को डबल अजर सवाब हर अमल पर अता फरमाएंगे। और दूसरा वो गुलाम और वो आदमी जिसको अपने मास्टर का भी ख्याल रखना है और अपने अल्लाह का भी ख्याल रखना है। मेरे भाइयों, जो लोग जॉब पर जाते हैं, काम करते हैं, आप मालूम है कि आपको माशाल्लाह मेहनत करके रोजी कमाना है, कहते हैं वी हैव टू यू नो वो फूड फॉर माय टाकू फैमिली ऑन माय टेबल, हैव टू पे माय बिल्स, नोबडी विल डिस्प्यूट विद दैट। लेकिन अगर ऐसी रोजी कमाने में फर्ज नमाज भी हमने छोड़ दी और अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आए, तो फिर ये वबाल ही वबाल है। और वो आदमी जो मेहनत करता है कि भाई नौकरी पर भी उसको अच्छी तरह से रहना है, वुजू रखना भी मुश्किल है, घर से बराबर एहतियात के साथ वुजू कर दिया जाता है, विंटर की नमाजें हैं, मेरी जोहर कजा ना हो जाए, मेरी असर मगरिब कजा ना हो जाए, इसके लिए खाना भी कम खाता है, चाय भी कम पीता है कि वहां पर बाथरूम जाने की जरूरत पेश ना आए, और अगर खुदा ना खास्ता वजू टूट गया तो पैर धोने के बजाय वो क्या है, लेदर सॉक्स पहन के जाता है ताकि आसानी से मेरी नमाज पूरी हो जाए। जो आदमी अपनी जॉब करते हुए भी अपने मौला का ख्याल रखता है, ऐसे लोगों के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा अल्लाह उसको डबल अजर व सवाब अता फरमाएगा। और तीसरा वो आदमी जिसको हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो लोग हैं जो पहले किसी उम्मत में, पहले किसी दीन में ईमान रखते थे और उसको मानते थे, फिर उसको छोड़कर दूसरे दीन में आ रहे हैं। हमारे जो रिवर्ट ब्रदर्स हैं, सिस्टर्स हैं, कॉमरेड्स, ब्रदर सिटिंग हियर, आई एम जस्ट मेंशनिंग अ हदीस, ब्यूटीफुल हदीस ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दिस इज फॉर यू, आई एम जस्ट शेयरिंग दिस विद आवर ऑडियंस हियर। That the Prophet of Allah sallallahu alayhi wa sallam said there are three categories of people. Allah subhanahu wa ta'ala always reward them twice, double. Every time they do anything good, their reward automatically increases and gets double. Double reward. We were born Muslims. It wasn't difficult for us to believe in our Creator, to believe in the Prophet of Allah, to practice the deen of Islam. Everybody, the mosque is full, the masjid is full of Muslims. But mashallah, my brother, you there, you stand out. Stand out. Everybody sitting here, they're going to receive the full amount of the reward that they deserve. Allah subhanahu wa ta'ala is not stingy. He does not decrease anybody's reward. But yes, He is so generous. He is so merciful that with His mercy, He sometimes gives extra rewards. So the hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam I was reading to these brothers sitting here and sisters listening at home is that the third category of people, their reward is always and constantly double. Every time they do anything good, Allah subhanahu wa ta'ala give them twice reward, double reward. And the one, the third category I was mentioning is the one who wasn't born Muslim like yourself. But then Allah subhanahu wa ta'ala guided him
To accept Iman in Islam and with the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, he has accepted Islam, subhanallah. With that, Allah subhanahu wa ta'ala appreciates his efforts so much that every time he does anything good, Allah subhanahu wa ta'ala.